नमस्कार, मैं डॉक्टर संतोष आपका स्वागत करता हूं आज के इस नए यूट्यूब की वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे अल्फाबेटिकल लेटर एस का एक बहुत ही महत्वपूर्ण एक्यूट दवाई जिसका नाम है स्टिक्टा पुल्मोनरिया। यहाँ दोस्तों एक्यूट दवाई है, पर्टिकुलर एक दो बीमारियों के लिए बहुत ज़्यादा काम करता है, क्लिनिकली ट्रायल एंड टेस्टेड है। जो जो हमने एक्सपीरियंस किया है पर्टिकुलर पॉइंट्स उसके बारे में मैं जिक्र करूंगा, इसीलिए मैं चाहता हूँ आप वीडियो को शुरुआत से लेकर अंत तक जरूर देखिए, सबके लिए महत्वपूर्ण है। आज के सीजन में बहुत ज़्यादा जो मायने रखता है वो है सर्दी, जुकाम, खांसी, रेस्पिरेटरी सिस्टम और नजल सिस्टम से जुड़ी हुई जितनी भी बीमारियां। तो खास करके जो पोलन ग्रेन होता है, जो पोलन का सिस्टम, जो स्प्रिंग है या फिर विंटर सीजन है, ये दोनों सीजन में बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट करता है रेस्पिरेटरी सिस्टम के ऊपर। जितने भी धूल, मिट्टी या फिर पोलन ग्रेन से रेस्पिरेटरी सिस्टम में जाकर वहां पर ब्लॉकेज क्रिएट करता है, नाक बंद हो जाता है, या फिर अगर सर्दी जुकाम हुआ तो ड्राई तरह का रहता है। तो उस तरह के कंडीशन के लिए स्टिक्टा पुल्मोनरिया बहुत ही बढ़िया काम देता है। हे फीवर, HAY, हे फीवर, ये पर्टिकुलर जो मतलब कोरेजा, सर्दी जुकाम बुखार, इन सब के लिए बहुत ही बढ़िया दवा है। नाजल म्यूकस मेम्ब्रेन एकदम ड्राई रहता है, उसको छींक बार बार आती है लेकिन नाक से पानी नहीं बहता, ये पर्टिकुलर लक्षण है आज की इस दवाई का जिसका नाम है स्टिक्टा पुल्मोनरिया। आप इसको याद रखिए। इस तरह के जो सिम्टम्स है, जैसे कि मैंने साबाडिला में एक्सप्लेन किया था, सर्दी जुकाम, बहुत ज़्यादा छींके आना, ठीक उसी तरह इसमें भी है, स्टिक्टा में भी बहुत ज़्यादा छींक आती है, उसके साथ बुखार जुकाम भी हो जाता है लेकिन नाक से पानी नहीं बहता, इस तरह का ड्राई कोरेजा होता है। ये आप पर्टिकुलर स्पेसिफिक पॉइंट है, इसका याद रखना काम में आएगा। बहुत सारी दूसरी भी मेडिसिन है, मैं आपको उनका भी जिक्र कर देता हूँ। सेम्बुकस है, एमोनियम कार्ब है, जो कि आपको इस तरह से ड्राई, ब्रायनिया में भी है, ड्राई म्यूकस मेम्ब्रेन में काम करता है। कुछ दवाइयाँ ऐसी हैं जिनमें कंटिन्यूसली पानी बहता रहता है, जैसे कि आर्सेनिकम माल्गम है, काली आयोड है, जेल्सिमियम है, नेट्रोम्यूर है, वहाँ पर पानी बहता है। लेकिन इन दवाइयों में जो मैंने पहले जिक्र किया है उनमें नाक ड्राई रहता है, कितना भी आप साफ करने की कोशिश करो नाक पानी नहीं बहता, और जो वल्गम है वो जमा हो जाता है नाक के निचले हिस्से में, तो सेंटर पॉइंट में वहाँ पर दर्द जैसा महसूस होता है, प्लगिंग सेंसेशन फील होता है, कुछ रह गया हो, चोकिंग सेंसेशन फील होता है, और सर के उसी हिस्से में दर्द होना शुरू हो जाता है। तो ये पर्टिकुलरली इस तरह के जो सिम्टम्स है, स्टिक्टा बहुत ही बढ़िया काम करता है। इस चीज़ से अलग दूसरी एक चीज़ में इसका क्लिनिकली यूज होता है, वो है सर्वाइकल स्पॉन्डिलोसिस। सर्वाइकल स्पॉन्डिलोसिस के लिए और एक बेहतरीन दवाई है लैकेनेंथस, उसका भी मैंने जिक्र किया था उस दवाई के दौरान। तो आप इन दोनों को इफेक्टिवली यूज कर सकते हैं। गर्दन के जो पिछले वाले हिस्से में रीढ़ की जो हड्डी है वहां पर दर्द होता है, आप झुका नहीं सकते, उठा नहीं सकते, सर को, दोनों हाथों को प्रॉपर तरीके से उठा नहीं सकते, तो वहां पर दर्द होता है। इस तरह का जो प्रॉब्लम है बहुत ही बढ़िया काम देता है, आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। अब पोटेंसी की बात मैं कर लेता हूं, क्योंकि एक एक्यूट दवाई है, 6, 12, 30 पोटेंसी में आप रिपीटेशन करके यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया जल्दी इसका एक्शन आता है और इसका बहुत ही कम एग्रावेशन देखने को मिलता है। जब आपका लोअर पोटेंसी में इम्प्रूवमेंट आ जाए, फिर उसका 200 में 2 या 3 डोज, 4 डोज तक आराम से दे सकते हैं, और बहुत ज़्यादा इसको हायर पोटेंसी में रिपीट ना करें। एग्रावेशन तो उतना नहीं होगा लेकिन काम भी नहीं करेगा, और बहुत दिनों तक आपने अगर इस्तेमाल कर लिया है तो कुछ इसके ड्रग प्रूविंग जैसे सिम्टम्स आ सकते हैं। तो इसको बहुत दिनों तक इस्तेमाल ना करें हायर पोटेंसी में। तो आज के लिए बस इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद। और ऐसे ही बेहतरीन वीडियोस, मेट्रिया मेडिका, रिपोर्टरी, उसके बाद आएगा फिर ऑर्गन और मेडिसिन, ऐसे बहुत सारे चैप्टर्स के बारे में हम डिस्कस करेंगे आने वाले वीडियोस में। तो आप लोग बने रहिए मेरे चैनल के साथ। जो मेरे नए दोस्त जुड़ रहे हैं चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, और जो बेल आइकन है उस पर ज़रूर क्लिक कर लें, ताकि जो भी नया वीडियो मैं अपलोड करूँ तुरंत नोटिफिकेशन के द्वारा आप तक पहुँचे। और जो मेरे पुराने दोस्त देख रहे हैं, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें और एक लाइक ज़रूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।